हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल शाक फार्मासिस्ट। फ्रेंड, जैसा कि आप सब जानते हैं सर्दियों का मौसम आ चुका है। इन सर्दियों के मौसमों में सर्दी, जुकाम और खांसी से बहुत ज्यादा लोग परेशान रहते हैं। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम ऐसी दो सिरप के बारे में बात करेंगे जो सूखी खांसी और मलगम वाली खांसियों में इस्तेमाल की जाती हैं। साथ ही साथ इनका इस्तेमाल सर्दी जुकाम के लक्षणों को भी कम करने के लिए किया जाता है। ये दो सिरप ब्रोजाडेक्स कफ सिरप और जायडेक्स कफ सिरप है। ये दोनों सिरप डॉक्टर रेड्डी लैब की आती हैं। फ्रेंड, आगे वीडियो में हम जानेंगे इन सिरपों के फायदे और डोज के बारे में, तो वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें ताकि सभी को जानकारी मिल सके। फ्रेंड, बात करते हैं हम जायडेक्स कफ सिरप के बारे में। जायडेक्स कफ सिरप के कंपोजिशन के बारे में, तो इसमें क्लोरोफेनेमाइन 2 mg और वही डेक्स्ट्रोमेथोफेन 10 mg में होता है। बात करें इसके यूज की, तो इसका यूज सूखी खांसी में किया जाता है। सूखी खांसी वो खांसी होती है जिसमें कफ या मलगम नहीं होता है। इसमें सूखी खांसी होती है, इसमें मलगम और कफ बिल्कुल नहीं आता है। तो फ्रेंड, इसके अलावा इसका इस्तेमाल सामान्य सर्दी के लक्षणों को कम करने के लिए भी किया जाता है। फ्रेंड, इसके अलावा इसका इस्तेमाल छींके आना, ना आंखों से पानी आना, साथ ही साथ गले में खराश जैसी समस्या के लिए भी किया जाता है। अगर आपको सूखी खांसी है, अगर आप इस सिरप को लेते हैं आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। फ्रेंड, बात करें इसकी डोज की, तो ये एडल्ट में 5 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। फ्रेंड, अब बात करते हैं हम ब्रोजाडेक्स कफ सिरप के बारे में। ये भी डॉक्टर रेड्डी लैब की आती है। अब बात करें इसके कंपोजिशन की, तो इसमें ब्रोमोहेक्सिन 4 mg और गियाफेसिन 5 mg और साथ में इसमें ट्रिबुलिन 1.5 mg में होता है, प्लस मेंथेनॉल इसमें 2.5 mg में होता है। ये तो फ्रेंड इसके कंपोजिशन। अब बात करते हैं हम इसके यूज की। फ्रेंड, ब्रोजाडेक्स कफ सिरप का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ गीली खांसी यानी कि कफ या मलगम वाली खांसी में किया जाता है। इसका इस्तेमाल आपके जमे हुए फेफड़ों पे मलगम को भी बाहर निकालने में बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। अगर आपको मलगम वाली खांसी है, अगर आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आपके मलगम वाली खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। साथ ही साथ इसका इस्तेमाल सामान्य सर्दी जुकाम के लक्षणों में भी किया जाता है। फ्रेंड, अब बात करें इसकी डोज की, तो यह एडल्ट में 5 ml दिन में 2 से 3 बार खाना खाने के बाद ली जाती है। फ्रेंड, अगर आपको लगातार समय से खांसी हो रही है, चाहे वो सूखी खांसी हो या मलगम वाली खांसी हो, अगर आप खांसी से परेशान हैं तो आप इन दोनों में सिरपों से यूज करें, आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा, तुरंत आराम मिलेगा। ये दोनों प्रोडक्ट अपने आप में एक ब्रांड है जो कि फेमस है। ये आपको मेडिकल स्टोर पे, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएंगे। फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें ताकि उनको भी ज्यादा से ज्यादा जानकारी मिल सके। अगर आपको इस मेडिसिन से रिलेटेड यानी किसी मेडिसिन के बारे में अगर आपको जानना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।